क्या कोई भी बर्ड के अंडे को हाथ लगाने से उससे बच्चे नहीं निकलते? ये डाउट आप लोगों में से बहुत सारे लोगों के मन में है, क्योंकि कुछ साल पहले ये डाउट मेरे मन में भी हुआ था, लेकिन मैं जब प्रैक्टिकली करके देखा तब मेरे को आंसर पता चला। तो मेरे कोई भी बर्ड जब अंडे देता है तब मैं 10 से 12 दिन के बाद सारे अंडे को हाथ में लेके कैंडलिंग करके चेक करता हूँ, और कैंडलिंग करने के बाद ही मेरे को पता चलता है अंडे में बच्चे है या फिर नहीं। और अंडे में से हाथ लगाने के बाद भी हर बार अंडे में से बच्चे भी निकलते हैं। तो अंडे में हाथ लगाने से अंडे से बच्चे नहीं निकलते, इस गलतफहमी में आप लोग बिल्कुल मत रहना, और जो रहता है उसे वीडियो सेंड कर देना।